A very good morning to all of you. I welcome you to this session of basic thermodynamics. In the last sessions, we have discussed some numerical questions on steady flow devices. In today's session, we will be discussing the topic unsteady flow. So what actually unsteady flow is, I have already told you. The properties at a particular point in a system, suppose this is the inlet of system and this is outlet of the system, this is inlet and this is outlet. So for a steady flow process, the properties don't change with respect to time at a particular location. The rate at which the mass flow mass flows in will be equal to the rate at which mass flows out for a steady flow process. That means for a steady flow process, there is no accumulation of mass. There is no accumulation of mass, hence no accumulation of energy. जब मास ही इकट्ठा नहीं होगा तो एनर्जी कहाँ से इकट्ठा हो जाएगी, क्योंकि मास के साथ ही तो एनर्जी आएगी. अगर आप मास आ रहा है उसके पास ही एनर्जी कुछ स्टोर्ड फॉर्म में होगी, या फिर आप उस मास को कुछ एनर्जी दे सकते हैं. बट देर इज नो मास, हाउ कैन बी एनर्जी गिवन टू अ स्पेस. ओके, मास होना जरूरी है. नाउ फॉर अनस्टडी फ्लो व्हाट हैपन्स फॉर अनस्टडी फ्लो the properties, or in simple language there is accumulation of mass over a period of time. That means the rate at which the mass will be entering the system will not be equal to the mass exiting of the system, or MO we can represent it as. That means for unsteady flow M in is not equal to MO, or in the other words, if you want to write, M in is equal to M dot O plus delta M dot. So it's better write to not in the rate form. If you write it for an instant, we can write like m dot. And if you want to write it for a period of time, you can write it like mi is equal to mo plus delta m for a period of time. You have to multiply by t here on both the sides. Or if you multiply on the both side, you'll get the same answer. Okay. Now, if mass is getting accumulated, then what will happen? Some energy will also get accumulated within the system. Some energy will also be accumulated within the system. Suppose the system energy entering the system was E in and energy exiting the system was EO. For a period of time, if you want to write the equation for a period of time, the same thing goes like this. E in is equal to delta E plus EO. EO. अब ऐसा जरूरी नहीं है कि हमेशा जो एनर्जी अंदर आ रही है वही एनर्जी बाहर जाने से ज़्यादा हो. ज़रूरी नहीं है, क्योंकि इफ़ द सिस्टम हैज़ सम एनर्जी ऑलरेडी प्रेजेंट इन इट, इट कैन ट्रांसफ़र मोर एनर्जी आउट ऑफ द सिस्टम. इट कैन बी पॉसिबल. इट्स अ जनरल इक्वेशन दैट डिपेंड्स अपॉन द केसेस वी विल बी सॉल्विंग. It's a general equation, we are writing it. In this, we are assuming that energy in is greater than energy exiting. Okay, so this
we have written for a period of time, for a period of time in unsteady flow, in unsteady flow, the mass and energy are accumulated within the system. So generally if you consider only for this place, we assume that the rate at which mass entering is always constant with respect to time. Okay, एट इनलेट, हमेशा इनलेट में हम देखेंगे तो इसी रेट से मास आ रहा होगा, बट जैसे आप आगे जाओगे तो मास एक्यूमुलेट हो रहा है. हम केवल इनलेट की बात कर रहे हैं. इनलेट पे अगर देखोगे तो मास एक ही रेट से आ रहा होगा, और अगर आउटलेट पे देखना चाहते हो तो मास, हम ये एज्यूम करते हैं, वी एज्यूम दैट द मास इज एग्जिटिंग एट अ पर्टिकुलर रेट. ऐसे एज्यूम कर सकते हैं जब हम किसी अनस्टडी फ्लो की प्रॉब्लम को कर रहे हों. ये सिंप्लीफाई करता है हमारी प्रॉब्लम को. सो बाकी जब हम क्वेश्चंस करेंगे वहां पर हमें मेंशन किया जाता है कि जो रेट है, किस रेट से अंदर हमारा सिस्टम के अंदर मास आ रहा है, किस रेट से सिस्टम से मास बाहर जा रहा है या नहीं जा रहा है, वो डिपेंड करता है. देखो सपोज इनिशियल, अगर आपका सिस्टम इनिशियली इवैक्यूएटेड है, मान लो आपके पास एक टैंक था, वो इनिशियली इवैक्यूएटेड था. द टैंक वाज इनिशियली इवैक्यूएटेड एंड आफ्टर दैट सम यू सप्लाइड सम मास टू इट. सो एम इनिशियल हेयर वाज एम वन वाज जीरो. सो इफ यू वांट टू राइट एम आई एंड इफ नो मास इज एग्जिटिंग हेयर, नो मास इज गोइंग आउट, m is equal to 0, m out is equal to 0. So what will be the equation? m in is equal to m2 minus m1, where m1 is equal to 0. So the mass that came in will be equal to the mass stored in the system. So it depends upon the type of case. We have this equation, we'll apply this equation for given type of case. So we'll do one numerical question on this unsteady flow. By that your concept will get clear. So just focus, it is a good question. We'll be solving this 5.23. okay, 5.23. a rigid tank of volume 0.5 meter cube is initially evacuated. Question ko dhyan se padhna. एनर्जी बैलेंस और मास बैलेंस से सब क्वेश्चन हो जाते हैं. ओके, इज इनिशियली इक्वेटेड. नाउ अ टाइनी होल डेवलप्स इन द वॉल एंड एयर फ्रॉम द सराउंडिंग्स एट 1 bar एंड 21 डिग्री सेंटीग्रेड लीक्स इन. तो आपके पास एक टैंक है. द टैंक वॉज इनिशियली इवैक्यूएटेड and after some time a tiny hole develops in the wall of tank. हम मान लेते कि ऊपर से आया और यहाँ से एयर अंदर आनी स्टार्ट हो गई. सो m in और इट विल ब्रिंग सम एनर्जी विद इट ऑल्सो, बट द एनर्जी विल बी इन द फॉर्म ऑफ एंथैल्पी. The velocity and the potential head in this case are mostly negligible, are neglected. But if in the question it is mentioned, you will write those during the energy balance. But generally, at this level, you will not get any question in which he has given velocity also. But in case if he has given, you will also write that quantity. So some energy will come with this mass m in. Now he is saying that the atmosphere is one at 1 bar, that is 100 kilopascal and 21 degree
centigrade, 21 degree centigrade. Now it's saying that the question, is saying that eventually the pressure in the tank reaches, one bar. थोड़ी देर के बाद टैंक के अंदर प्रेशर वन बार रीच हो गया, मतलब जब टैंक में धीरे धीरे प्रेशर एयर आई और धीरे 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 इसके अंदर प्रेशर राइज होने लगा और वन बार इसका प्रेशर पहुंच गया. तो जब इसका प्रेशर वन बार पहुंच जाएगा अब इसके अंदर एयर नहीं आ सकती, यानी जब टैंक फुल, टैंक का प्रेशर वन बार हो चुका है अब इसके अंदर एयर नहीं आ सकती, अगर आपको इसके अंदर एयर भेजनी है तो द प्रेशर एट आउटसाइड मस्ट बी ग्रेटर देन द टैंक. ओके, सो द प्रोसेस अकर्स स्लोली इनफ दैट हीट ट्रांसफर बिटवीन द टैंक एंड द सराउंडिंग्स कीप्स द टेम्परेचर ऑफ द एयर इनसाइड द टैंक कॉन्स्टेंट एट 21 डिग्री सेंटीग्रेड. ये कह रहा है कि आपका जो प्रोसेस हो रहा है वो इतना स्लो हो रहा है कि जब आपकी एयर अंदर आई, तो जब एयर अंदर आएगी इस टाइनी से होल की वजह से तो कुछ एनर्जी लेकर आएगी और होगा क्या, ये किसी वेलोसिटी से मूव कर रही है लेकिन जब कुछ फ्लो वर्क है इसके पास, जब ये टैंक के अंदर स्टोर हो गई, तो उसका जो फ्लो वर्क है वो भी सिस्टम की, वो एयर की इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो गया. तो एयर का टेम्परेचर ड्यूरिंग दिस प्रोसेस विल बी राइजिंग, वो हम देखेंगे अभी. प्रोसेस ड्यूरिंग दिस प्रोसेस द टेम्परेचर ऑफ एयर इनसाइड द टैंक विल बी राइजिंग एंड हेंस ही इज सेइंग दैट द प्रोसेस इज सो स्लो दैट द हीट ट्रांसफर बिटवीन the air and the surrounding keeps the temperature of air inside the tank at 21 degree centigrade. मतलब बाहर जैसे ही अंदर का temperature बढ़ा, heat transfer हो गया और यहाँ का temperature फिर 21 degree centigrade हो गया. Okay, question में उसने हमें ये बोल दिया है. अभी हम देखेंगे कि यहाँ पर temperature किस तरीके से बढ़ता है, वो देखने वाले हैं हम किस तरीके से बढ़ता है. So in the question is asking that Determine the amount of heat transfer. So, इस प्रोसेस में जो हीट ट्रांसफर हुआ है Q, to maintain this air at 21 degree centigrade, we have to calculate. Okay? तो सबसे पहले हमें यह देखना पड़ेगा कि एयर का टेम्परेचर कितना जा सकता था. अगर वो टेम्परेचर हमें मिल गया तो हम क्या करेंगे, Q is equal to MC delta T लगा देंगे, MCV delta T और MCP delta T से भी कर सकते हैं, वो डिपेंड करता है. फिर दो चीज़ों, दो केस इसमें बन सकते हैं. तो अब हम देखते हैं कि हम इसे किस तरीके से सॉल्व करेंगे. सो इफ यू वांट टू राइट जी मास बैलेंस, सो m in इज इक्वल टू m आउट प्लस डेल्टा m. दिस इज़ ज़ीरो एंड डेल्टा m, इनिशियली दी मास वॉज ज़ीरो, सो m2 minus m1, this is 0, so mi will be equal to m2, the rate at which the air came in or the mass came in during this process will be stored inside the tank. Okay, I already told you that in this we will be not writing the properties mass or energy with respect to time or in rate form. We'll be writing it for a period of time. Now, the energy. Now, if you want to write the energy balance, energy in is equal to energy out plus delta E. Again, the same equation will go like this. E2 minus EI, E1, this is zero. We can do... Okay, energy out is in the form of Q. This is not zero. E in is equal to Q plus
E2, Q plus E2. So we can do this question using this equation, as well as we can consider that this tank was initially insulated था. हम ये assume कर रहे हैं insulated था तो Q zero हो जाएगा. देखो Q zero करके मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि temperature rise किस तरीके से हो रहा है, इस चीज़ को हम देखते हैं और उसके बाद हम दोनों तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं. तो पहला हम ये मान रहे हैं we are assuming that this Q is zero for discussing whether the temperature will rise or not inside the tank, we are considering it that Q is equal to zero. So if no heat transfer is taking place between the system and surrounding, so what will be the final temperature of the air inside the tank? We can convert this question into two parts. First, find the temperature, final temperature of air inside the tank if the tank was insulated, and in the second question, if the tank was not insulated, what is the heat transfer between the air inside the tank and surrounding air. तो पहले देख लेते हैं E in is equal to E2. अब देखो एयर यहां से फ्लो करती हुई आ रही है. मैंने आपको बताया था जब किसी चीज को फ्लो करना होता है इट मस्ट हैव टू फॉर्म ऑफ एनर्जी यू प्लस पीवी. उसने वेलोसिटी की कहीं बात नहीं करी, कुछ बात नहीं करी है, तो ये इससे आ रहा होगा पीवी एच इज इक्वल टू यू प्लस पीवी. तुम्हारे पास मतलब ये एच किसके पास कुछ एंथैल्पी होगी एच. अब इसको एच इन से रिप्रेजेंट कर दो. ई टू व्हाट इज हैपनिंग हियर जो एयर अंदर आ रही है वो अब रुक चुकी है. यानी दिस पीवी पार्ट विल बी इक्वल टू जीरो. सो हेयर एच वन इज इक्वल टू यू टू. नाउ एच आई वी कैन राइट इट एज सी पी टी आई एंड यू टू यू कैन राइट इट लाइक सी वी टी टू. टी टू इज द फाइनल टेम्परेचर इन द टैंक इफ द टैंक वॉज इंसुलेटेड. अगर हम कंसिडर कर रहे हैं तो सो फ्रॉम हेयर वी कैन सी दैट टी टू इज इक्वल टू सी पी बाई सी वी इंटू टी आई और सी पी बाई सी वी को लिखते हैं गामा के बराबर. तो टी टू इज इक्वल टू गामा टाइम्स ऑफ टी वन टी आई. याद रखना पर जब आप यहां पर ये टेम्परेचर रखेंगे तो केल्विन में रखेंगे. अब एयर का जो टेम्परेचर था जिससे अंदर आ रही थी वो 21 डिग्री सेंटीग्रेड था और गामा एयर के लिए होता है 1.4 इंटू 294 केल्विन एंड इट विल कम एज 411.6 केल्विन टी टू. इस क्वेश्चन को मैंने आपको दो पार्ट में करवा दिया. आपको यहां से ये पता चल गया कि एयर का टेम्परेचर अंदर राइज हो रहा है. ठीक है. अब सेकंड पार्ट में हमसे क्या पूछना चाहता है. फाइंड द हीट ट्रांसफर दिस क्यू यू हैव टू फाइंड. ओके यहीं पर कर देते हैं इसको भी. सो ई इन इज इक्वल टू नाउ वी आर कंसीडरिंग दैट हीट ट्रांसफर इज टेकिंग प्लेस. सो इसको भी दो तरीके से किया जा सकता है. ई इन इज इक्वल टू क्यू प्लस टू. सो ई इन किस फॉर्म में है. एच आई इज इक्वल टू क्यू प्लस ई टू. ई टू क्या है यू टू के बराबर. बट हमारे पास कुछ एयर का मास भी है. पर यूनिट मास हमें फाइंड करने के लिए नहीं कहा गया है तो हमें मास कैलकुलेट करना पड़ेगा. सो यहां पर आप मल्टीप्लाई करो एम आई से. जितना मास बाहर से आया होगा उतना ही मास यहाँ पर भी एम आई कर दो. सो व्हाट विल हैपन क्यू विल बी इक्वल टू एम आई एच आई माइनस यू यहां
यू आई, ठीक है, एम आई इंटू एच आई माइनस यू टू, आई एम सॉरी, देखो एम आई और ये एम टू बराबर है, हमने इसलिए इसको अलग से नहीं लिख रहे बार बार, एम आई लिख देते हैं इसको। अब देखो अगर एम आई इजल टू एम टू है, एम टू अब तुम्हें अगर फाइंड करना है किस तरीके से फाइंड करोगे, एयर के अंदर हमें क्वेश्चन मालूम है पी वी इजल टू एम आर टी, पी वी इजल टू एम आर टी। नाउ इन द क्वेश्चन द वॉल्यूम ऑफ द टैंक हैज़ बीन गिवन, द आर वी नो, द टेम्परेचर वी नो, प्रेशर वी नो, प्रेशर इज 100 किलो पास्कल दैट इज 1 बार, वॉल्यूम इज 0.5, आर फॉर एयर इज 0.287 किलो जूल पर केजी केल्विन, तो किलो जूल से इसका किलो कट जाएगा, इनटू द टेम्परेचर वाज 294 एंड दिस इज इक्वल टू आर, दिस इज इक्वल टू आर एंड द मास हेयर, आई एम सॉरी नॉट आर, दिस इज इक्वल टू एम, सो द मास हेयर, मास हेयर, मास इन एम टू और एम आई विल बी इक्वल टू 0.59 kg। अब इसको हम अगर इस तरीके से लिखना चाहें 0.59 इंटू एच आई की जगह आप क्या लिख सकते हो, सी पी टी आई, थोड़ा इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, इक्वेशन को थोड़ा और ढंग से लिखते हैं, क्यू इज इक्वल टू एम आई इंटू एच आई माइनस यू टू, एम आई इज इक्वल टू 0.59 एच आई सी पी इंटू टी आई माइनस यू टू, माइनस यू टू, यू टू इज सी वी इंटू टी टू, 0.59 सी पी फॉर एयर इज 1.005 किलो जूल पर के जी केल्विन एंड टी आई इज 294 माइनस 0.0, सी वी इज 0.718 इंटू टी टू इज इक्वल टू 411.6। सो इफ यू कैलकुलेट इट, इट विल कम लाइक कम अराउंड 50 किलो जूल, क्यू विल कम अराउंड 50 किलो जूल। एक तरीका तो यह है क्वेश्चन करने का, दूसरा तरीका हम एक और तरीके से कर सकते हैं, एक और तरीके से इस क्वेश्चन को किया जा सकता है। देखो किस तरीके से किया जा सकता है, जो आपके पास एयर अंदर आई, मान लेते हैं जो आपके पास एयर अंदर आई थी, आपके पास जो एयर अंदर आई थी उसका टेम्परेचर था, फाइनल उसका टेम्परेचर हो गया था 411.6 केल्विन। अब अगर हम ये देखें, जब इसका टेम्परेचर 411.6 केल्विन हो गया है, इसके बाद इसने हीट ट्रांसफर शुरू किया और फाइनली ये 294 केल्विन पर पहुंचा, क्योंकि फाइनल टेम्परेचर तो ये कह रहा है कि 21 डिग्री सेंटीग्रेड ही हमारी एयर का, एयर का टेम्परेचर हर समय 21 डिग्री सेंटीग्रेड मेंटेन किया गया है। बट अगर हम पहले ये एज्यूम करें कि हमारा टेम्परेचर राइज हो रहा है, हम एज्यूम कर सकते हैं, ये हमारी मर्जी है, हम एज्यूम कर सकते हैं, और उसके बाद हीट ट्रांसफर होना स्टार्ट हुआ, सो आप इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हो, दूसरे तरीके से भी आप इसको कर सकते हो, वो इस तरीके से किया जाएगा, क्यू कैन बी इक्वल टू एम एम टू इंटू सी वी इंटू 411.6 माइनस 294। अगर ऐसे भी कैलकुलेट करोगे 0.59 इंटू 0.718, इस तरीके से भी अगर आप कैलकुलेट करोगे तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा, ये भी अराउंड 50 किलो जूल आएगा। ठीक है, इन दो तरीके से आप क्वेश्चन को कर सकते हो। सो दिस वॉज ऑल अबाउट फ्लो प्रोसेसेस, स्टडी और अनस्टडी। आफ्टर दिस वील बी स्टार्टिंग द नेक्स्ट टॉपिक, सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडाइनमिक्स, वेरी
interesting topic and we can say the most important topic in terms of it tells about, second law tells about the quality of energy. So we'll talk about it in the next session. So till the next session, thank you and take care.